अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आज आपके लिए दोबारा अपडेट लेकर आया हूँ। हमारी साइट है क्लॉक टावर। क्लॉक टावर बाय एवरग्रीन ये एक रेज़िडेंशियल प्रोजेक्ट है जिसके अंदर हम टावर बना रहे हैं। इस टावर के अंदर हम आपको प्रोवाइड करेंगे स्टूडियो 1 बेड और 2 बेड के अपार्टमेंट्स, डबल बेसमेंट है कार पार्किंग के साथ, और ये कंप्लीट रेज़िडेंशियल होगा, इसमें कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं होगी। आप लोगों की आसानी के लिए इसमें हम इंशाल्लाह 4 एलिवेटर्स लगाएँगे बैकअप के साथ, और प्रॉपर कंपनी मेंटेन बिल्डिंग होगी। इसकी जो प्रोजेक्ट की लोकेशन है, ये एक ऐसी सेक्टर में बन रहा है जहाँ पे वाक़ई इसकी ज़रूरत थी। काफ़ी लोग प्रोजेक्ट्स बनाते हैं मगर ये प्रोजेक्ट को स्पेसिफ़िकली एरिया की नीड के अकॉर्डिंगली डिज़ाइन किया गया है। स्टील फिक्सिंग हो रही है इस टाइम पे 4th फ्लोर के 5th फ्लोर के ऊपर। हम 5वें फ्लोर की छत से आपको एक अपडेट दे रहे हैं। कॉलम्स की स्टील फिक्सिंग हुई है, और स्टील फिक्सिंग के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको शटरिंग वर्क स्टार्ट किया है, फ्रेमवर्क स्टार्ट किया है। फ्रेमवर्क के मुकम्मल होते साथ ही जो है ना इंशाल्लाह हम इसकी कंक्रीट करेंगे। आप देख रहे हैं साइट पे काम जारी है। इंतहाई ज़बरदस्त लोकेशन का प्लॉट है। श्रीनगर हाईवे से इसके बिल्कुल 5 मिनट लगते हैं। और अगर आप नर्स यूनिवर्सिटी के गेट नंबर 2 से आना चाहें हमारी साइट के ऊपर, तो वहाँ से आपका जो वॉकिंग डिस्टेंस है वो 5 मैक्सिमम 5 मिनट का, अगर आप पैदल आते हैं। हमारे बिल्कुल साथ बिल्डिंग बनी हुई है, आस-पास प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, और एक बहुत बड़ा मार्केट प्लेस बनना जा रहा है ये क्लॉक टावर के नाम से। हम इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से रेज़िडेंशियल प्रोजेक्ट के अंदर हम एक ऐसी चीज़ डिलीवर करेंगे जो आपकी प्रॉपर्टी की रेंटल वैल्यू को इंशाअल्लाह बाकी चीज़ों की निस्बत एक बेहतर वैल्यू प्रोवाइड करेगी। ये सेक्टर जो है इस्लामाबाद के बिल्कुल वसत में वाक़ है, जिसके एक साइड पे रावलपिंडी है, मोटरवेज़, आपकी जीटी रोड, आपका इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये बिल्कुल जो है ना एक्सेस के ऊपर है। चंद मिनट में आप सब जगहों पे जा सकते हैं। ये कैमरे के ज़ूम ने आपको दिखाया पीएसओ का पंप है, मेन श्रीनगर हाईवे वाला। बड़ी अच्छी लोकेशन है। तमाम लोग इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए हमसे राब्ता करें। जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है, मेरी उनसे गुज़ारिश है कि अपने ड्यूज़, अपनी इंस्टॉलमेंट टाइम पे जमा कराएँ। आपके ड्यूज़ इंस्टॉलमेंट टाइम पे जमा होंगी तो इंशाल्लाह हम इस प्रोजेक्ट को आपके पास विद इन टाइम डिलीवर करेंगे। क्वालिटी के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह ₹1 का भी कंप्रोमाइज़ नहीं हो रहा। हर चीज़ को एसओपीज़ और आईएसओ स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाया जा रहा है। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा। दिए गए नंबर्स पे राब्ता करें। स्टे कनेक्टेड।